अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। इन्फिनिक्स स्मार्ट 5 मोबाइल है। इसमें चार्ज नहीं हो रहा और बैटरी बिल्कुल डाउन हो गई है इसकी। तो चलिए इसको खोल के चेक करते हैं। आई थिंक चार्जिंग जैक का ही प्रॉब्लम है इसमें। तो बस इसका चार्जिंग जैक चेंज करते हैं। हाँ, मोबाइल बिल्कुल फ्रेश मोबाइल है। और ये देखिए चार्जिंग जैक बिल्कुल गया हुआ है। इसमें चार्जिंग जैक का ही प्रॉब्लम है। तो चलो इसको खोल के चेक करते हैं और चार्जिंग जैक चेंज कर देते हैं। अभी मीटर पे सर आपको चेक कराते हैं कि चार्जिंग जैक में अगर रिबन को हटाने के बाद ना यहाँ पे हमें पता चल जाएगा कि इसमें कितनी वोल्टेज आ रही है। इसमें भी कितना चार्ज आ रहा है, कितना वोल्टेज आ रहा है, चेक करते हैं अभी इसको। ये देखिए एक प्लस और एक माइनस, कुछ भी नहीं। तो ये बात कंफर्म हो गई है कि चार्जिंग जैक ही ख़राब है। तो बाज़ लोग ऐसे करते हैं कि चार्जिंग जैक निकाल देते हैं और हालांकि वो जैक सही होता है। तो सही का पता कैसे करेंगे? सबसे पहले ये रिबन पे नहीं है, रिबन के एक साइड पे प्लस एक साइड पे माइनस वोल्टेज आ रही होती है बस। तो वहाँ चेक करना चाहिए कितना वोल्ट आ रहा है, तो पता चल जाएगा। सही है, पूरे 5 वोल्ट आने चाहिए, जिसमें से एक भी वोल्ट नहीं आ रहा था बिल्कुल। चलो चार्जिंग जैक को हटाते हैं। एसएमडी बग़ैर एसएमडी को यूज़ किए हुए काविया से ही चार्जिंग जैक को हटा देंगे आयरन से, और आयरन से ही वापस लगाते हैं। बिल्कुल ही इजी ट्रिक है, आप देखते रहे इसे। आयरन की जो नोक है ये मेरे पास जो है ना आम तौर पर नॉर्मल अक्सर लोग के नोक के नाम से ये पहचानी जाती है, तो मैं वही नोक इस्तेमाल करता हूँ। आप लोगों को जो बेहतर लगे वही नोक इस्तेमाल कर लें। ये इसका चार्जिंग जे के देखें, प्रिंट भी बिल्कुल क्लियर है। और ये हो गया बिल्कुल। तो इनको ज़रा सोल्डिंग कर देते हैं। और आयरन की जो हीट है वो आयरन के आपको कम से कम मतलब 380 पे रखनी चाहिए आपको सर। 380 पे जो है ना आयरन की हीट होनी चाहिए। ये है नया जैक। चलिए अभी अभी इसे लगाते हैं। बिल्कुल इजी तरीके से इसमें सकर वायर, एसएमडी, हीट गन, इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसमें काविया से ही निकल गया, काविया से ही वापस जैक लग जाता है। तो कोई इतना बड़ा मसला इसमें होता नहीं है। तो बिल्कुल इजी तरीके से, बस शर्त ये है कि प्रैक्टिस करनी चाहिए आपको। उसके ऊपर प्रैक्टिस होएगी। और प्रैक्टिस कैसे होएगी? आपको जैक लगाने चाहिए ऐसे ही विदाउट एसएमडी और हीट गन के। सिर्फ काविया से ही जैक निकालो, वापस काविया से ही लगा दो। ये देखिए इसके पैर जो है ना बिल्कुल परफेक्ट पैर बना देता है अभी इसे। ये देखिए चार्जिंग जैक तो हो गया बिल्कुल परफेक्ट। चलिए भाई अभी इसे लगा कर चेक करते हैं कि क्या है। चलिए इसे लगा कर चेक करते हैं अभी। ये लो।